pieces, feel it sinking in. So, are you ready, guys? Yes! Say hi! गंगे मैया की हाम्रो टिम रेडी भइसक्यो हैन अब रिभर राफ्टिङको लागि यहाँ कहाँबाट हो भने के अरे मरिन ड्राइभबाट सिपुरी तक हैन मरिन ड्राइभबाट सिपुरी तक गर्ने यो बस छ यो बसमा जाने सबैजना हामी यो भाइ छ भाइ आपको गुड नेम सौरभ सर अजय भाइ और सौरभ सर हाम्रो यो ब्लू मुन हो हामी त्यो राति स्टे गर्थ्यो नाइटमा स्टे गरेको ब्लू मुन सबै बसमा भरिसकेको छ यहाँ त्यहाँ खचाखच लास्टमा हामी लास्ट सिट हाम्रो यो बुक भएको छ यहाँ ये हमारे विशाल भाई है ये हमारे विशाल भाई है ये राखी मैडम है हाम्रो हिजोबाट लास्ट सिटमा पुग्छ यो चाहिँ रिजर्भ सिट हो हाम्रो मेरो कमलको मयंक भाइ विनोद भाइ यादव साहब ठीक है सर पठान सर हामी चाहिँ अहिले के अरे राफ्टिङ भ्यू पोइन्टतिर जाँदैछौँ होइन जहाँ राफ्टिङ स्टार्ट गराउँछ यहाँबाट होइन हाम्रो गाडी वहाँ रोकेको छ है पानी क्या निट एन्ड क्लिन छ है राफ्टिङ लागि सबै गरिरहेको छ राफ्टिङलाई अब भैंस उसको तो बंद किया कर कॉपीराइट आएगा ये चौधरी साहबले खाली गाना बजाएर हिँड्छ होइन भिडियोमा कॉपीराइट आउँछ नि त नि त्यही भएर आप्पु चाली राफ्टिङ गर्ने अब उचाली राफ्टिङ करेंगे वहाँ केस चाहिए इसके लिए एक्चुअली तो तयार भइसक्नु भयो सर यहाँ रेडी भइसक्नु हो यहाँनिर अरू छन् ग्याङहरू छ पार्टीहरू म्याडम पनि त्यहाँ हर्लिन म्याम ए हर्लिन हाम्रो हर्लिन म्याम पनि तयार हर्लिन म्याम रेडी राफ्टिङको लागि रेडी हर्लिन म्याम कविता म्याम पनि रेडी भइसक्नु हो यहाँ कत्रो ढुङ्गा छ यहाँ है आराम से किसका फर्स्ट टाइम है राफ्टिंग मेरा भाई इधर भी फर्स्ट टाइम है राफ्टिंग ये 3-4 बार हो चुका है आपका भी फर्स्ट है सेकंड है हमारा फर्स्ट ब्रो क्या गोप्रो भाई को बोला मैंने सिम कार्ड लगा दे उसमें मेरा गोप्रो वाला ओके सेकंड गाइस जिस रिवर में आप राफ्टिंग करने जा रहे हैं रिवर नेम इज गंगा मैया सो से विल बी लाउडली गाइस ओके गंगा मैया की जय थैंक यू एंड वेलकम टू वर्ल्ड बेस्ट राफ्टिंग राइट दिस इज द वर्ल्ड बेस्ट ओके यू हैव अ 3-4 इक्विपमेंट फर्स्ट यू आर अ PFD personal floater device so you are a jacket carry 120 kg then 72 hours floating right so please lock you all buckle and hold the side loop and pull front So are you ready, guys? Yes! Say hi! Gange Maiya ki! Please once more look at the camera so everyone cheers high five pedals! high five Gange Maiya ki! Okay, coming rapid, huh? Stop. तुमको जाने दो भाई हाँ थोड़ा डिस्टेंस बना के चलेंगे लेफ्ट से थोड़ा बाहर बैठेंगे प्लीज जितना बाहर बैठेगा उतना मजा आएगा मेरा ठीक है हाँ आपको ठीक है आप भी भैया और बाहर बैठो थोड़ा बड़ा है तो तब उतर जाएगी गो फॉरवर्ड गो ओके स्टॉप Look here, camera, look it. गंगे मैया की वैसे होना यहाँ था लेकिन आप यहाँ से गिर जाओगे जहाँ पे मैं हूँ बिल्कुल गिरेंगे वहाँ पे आदत है चलो रस्सी पकड़ के हाँ ऐसे रस्सी मजा आ रहा है भैया बहुत मजा आ रहा है चलो नेक्स्ट चलो देखिए करके रुको चलो जाएंगे भाई चलो भैया गो हाँ भैया उल्टा हो गया था गो मजा आ रहा है You've been lost and alone in the city of lights.
आपको? भाई मजा आ रहा है, मजा। कैसा लग रहा है मैडम? गजब। मजा आ रहा है भैया? कैसा लग रहा है? ऑसम अल्टीमेट ऑसम, बहुत जोर का भाई, अल्टीमेट मजा आ रहा है, ऑसम अल्टीमेट गाइस। मजा आ गया। बहुत मस्त। मजा आ रहा है। So thanks for what sir everyone. आपको भी धन्यवाद, मजा आ रहा है। Stop. Okay, reverse, back pedal. Okay, stop. मेरे बाल मैं डर गई क्या है? मैं अपने बाल को डर रही हूँ। अच्छा लगा यहाँ पे आके बहुत ज्यादा। पानी में क्यों नहीं जा रहे आप? डर लगता है मुझे। किसी से? वो भी है मुझे। अगर हमारी बोट पलट जाती तब क्या होता? फिर तो आप बचा ही लेंगे।